ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا رازق إلا الله لا معبود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مطلوب إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومرشدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أفضل البشر محمد أجمل البشر محمد أكمل البشر محمد أطيب البشر محمد سيد الأنبياء محمد خطيب الأنبياء محمد سيد الثقلين محمد الإمام القبلتين محمد جد الحسن محمد وجد الحسين محمد رحمة للعالمين محمد وخاتم النبيين محمد سيد الأولين محمد وسيد الآخرين محمد بدر الدجى محمد شمس الضحى محمد خير الورى محمد والنور الهدى محمد صلى الله على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج سيد الإنس والجنات نحو برب الأرض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبناته وأهل بيته وأتباعه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو إذ قال آدم صفي الله لا إله إلا هو وإذ قال نوح نجي الله لا إله إلا هو وإذ قال داود خليفة الله لا إله إلا هو وإذ قال يوسف صديق الله لا إله إلا هو وإذ قال إبراهيم خليل الله لا إله إلا هو وإذ قال إسماعيل ذبيح الله لا إله إلا هو وإذ قال موسى كليم الله لا إله إلا هو وإذ قال عيسى روح الله لا إله إلا هو وإذ قال سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم قد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية إذ يقول آدم تقي الله في يوم القيامة نفسي نفسي وإذ يقول نوح نجي الله نفسي نفسي وإذ يقول داود خليفة الله نفسي نفسي وإذ يقول يوسف صديق الله نفسي نفسي وإذ يقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي وإذ يقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي وإذ يقول موسى كليم الله نفسي نفسي وإذ يقول عيسى روح الله نفسي نفسي وإذ يقول سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم القيامة أمتي أمتي وإذ يقول سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم القيامة أمتي أمتي وإذ يقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي عبادي الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے ساتھی دل کی گہرائیوں سے درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم صلی علی جسد محمد في الأجساد اللهم صل على بدن محمد في الأبدان اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على بلد محمد في البلاد اللهم صل على قبر محمد في القبور اللهم صل على روضة محمد في الرياض صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو بالدرجات كفيلة صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأفعال مقتهم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم قابل سب احترام علماء کرام میرے محترم دوستوں بھائیوں اور بزرگوں علاقے کے ممتاز عالم دین میرے انتہائی محترم حضرت مولانا شیرین محمد صاحب اسٹیج پر تشریف فرمائیں اور دیگر بہت سارے اکابر علماء
मेरे मोहतरम भाई मौलाना नूरुल हक साहब ने हुक्म फरमाया था कि मैं आपके इस इज्तिमा में जरूर हाजिरी लगवाऊं। दीन की निस्बत से चंद बातें अर्ज करूंगा। आप दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे हक बात कहने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको हक व सदाकत के सुनने, समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मुझे कुछ यूं महसूस हो रहा है गोया कि मैं कब्रिस्तान में तकरीर कर रहा हूं। जब तक आप नहीं बोलेंगे तब तक मैं भी नहीं बोलूंगा। तो आप कुछ देर बैठेंगे और आप मोहब्बत से बैठे हैं या बिल्कुल थक चुके हैं और मजबूरी से बैठे हैं। हम सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं। आप या बैठ जाएं या आगे से हट जाएं। जी दोनों, ये वर्दी वाला भी। हमारे हुक्मरान कहते हैं कि हम बुश की यारी पर नाज करते हैं। भाई आवाज नहीं आनी चाहिए, ये इस मोहतरम से आप फरमाएं कि या खामोशी इख्तियार करें या चला जाए। जी हमारे हुक्मरान कहते हैं कि हमें अमेरिका के गुलामी पर नाज है। हम कहते हैं कि हमें ताबेदार मदीना के गुलामी पर नाज है। भाई इनको उठा के मदरसे में पहुंचा दो यार, मजाक क्यों बनाते हो जलसे को यार। आप खामोश रहे यार। हमारी जंग यहूद नसारा से है और उनके हवारीजीन से है। हम मानते हैं कि जाहिरी तौर पर इस वक्त उनका होल्ड है, उनका कब्जा है, लेकिन हमें अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हालात तब्दील होंगे। इन जालिमों का बेड़ा गर्क होगा। इसीलिए इस इलाके को मच्छर कॉलोनी कहते हैं। मैं सोच रहा था क्या खुसूसियत है। इस वक्त जरूरत है कि हम सब अपने इख्तिलाफात भुलाकर इस्लाम के गलबे के लिए मुत्तहिद हो जाएं और अपने अकाबिर के हाथ मजबूत करें। तकालीफ भी आती हैं, इम्तिहानात भी आते हैं, अंबियाए किराम पर भी इम्तिहान आता है। हम कौन हैं? कभी नरमी भी करनी पड़ती है, कभी सख्ती भी करनी पड़ती है। सिर्फ वाज और तकरीर से अगर लोग सुधर जाते तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहाद न करते। 27 मवाके पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद क़यादत की है और 72 मवाके पर सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुजाहिदीन के लश्करों को अपनी दुआओं के साथ रुख्सत किया है। और हमारा ईमान है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल हुज्जत है। हम हुक्मरानों की वजह से
जिहाद से दस्तबरदार नहीं हो सकते। ठीक है, मैं मानता हूं कि फिरकावारियत की बुनियादों पर एक दूसरे को मारना, कत्ल करना, धरती को खून से रंगीन करना, इसकी कोई इजाजत नहीं। आप लोगों को मोहब्बत से समझाएं, दलाइल से समझाएं, मेहनत करें, जिसके मुकद्दर में हिदायत होगी उसे मिलेगी, और जो अजली बदबخت होगा उसको बात समझ में नहीं आएगी। हिदायत हमारे हाथों में नहीं, हमारे हाथों में मेहनत है पहुंचाना। क्यों कहा गया कि वमा अलैना इल्लल बलाग, इसका तर्जुमा क्या है? और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। माल ही दा कम पानी देना, मश्कियां भर भर लावे। माल ही दा कम पानी देना, मश्कियां भर भर लावे। मालिक दा कम बूटे लावने, लावे या ना लावे। हमें पैगाम पहुंचाना है, कोई माने या ना माने इससे हमारा कोई सरोकार नहीं। लेकिन यहूद और नसारा के खिलाफ, इस्लाम के दुश्मनों के खिलाफ, मुसलमानों के कातिलों के खिलाफ नारे मस्ताना बुलंद करके मैदान में निकलना, यह ऐन इस्लाम है और शरीयत मुहम्मदी का तकाजा है। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। कुछ लोग बेदार करने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन अक्सरियत सो रही है। तो मैं कब्रिस्तान में तकरीर कर रहा हूँ, अमेरिका के नाम से भी डरे हुए हैं, बेचारे सहमे हुए हैं, आवाज़ ही नहीं निकल रही बुश के डर की वजह से। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। नारे तकबीर, नारे तकबीर, सर्वकफ सर्वबुलंद, सर्वकफ सर्वबुलंद, नारे तकबीर। जमीयत उलमा इस्लाम, जमीयत उलमा इस्लाम। मसलकी बुनियादों पर इख्तिलाफात को बुनियाद बनाकर बम ब्लास्ट करना, खुदकुश हमले करना, उलमा ने इसकी इजाजत नहीं दी। बात बिल्कुल वाज़ेह है, मसलकी बुनियादों पर एक दूसरे के इबादत खानों के ऊपर शबखून मारना, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। लेकिन अगर फलस्तीन की बच्चियां अपने सीनों से बम बांध कर मजबूर होकर इसराइलियों के ऊपर जाके गिरती हैं तो मैं इसको जिहाद ही कहूंगा। सुभान अल्लाह, में सुस्ती है। जो मुजाहिद हैं वो बोलें, जो मुजाहिदों के साथी हैं वो बोलें, जो अमेरिका पर लानत करते हैं वो बोले, जो बुश पर लानत करते हैं वो बोले, जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ वादा किया है कि उनका जीना और मरना इस्लाम पर होगा वो बोले। सारे मिलके कहें सुभान अल्लाह। अरे है शाख तमन्ना अभी जली तो नहीं, जिगर की आग दबी है अगर बुझी तो नहीं, जफा की देख से गर्दन दफा शियारों की, कटी है पर सरे मैदान मगर झुकी तो नहीं। ये इराक में अमरीकियों से लड़ने वाले मुजाहिद हैं। वो कौन है बोले बोले बोले? इराक में अमरीकियों से लड़ने वाले और अफगानिस्तान में अमरीकियों से लड़ने वाले और फलस्तीन में इसराइलियों से लड़ने वाले मुजाहिद हैं और जिहाद अल्लाह का हुक्म है। और सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल जिहाद माज़िन इला यौमिल क़ियामा, क़यामत की सुबह तक जिहाद जारी रहेगा। नारा तकबीर, सबीलुना सबीलुना, सबीलुना सबीलुना, तरीकुना तरीकुना, तरीकुना तरीकुना, नारा तकबीर। आप जालिमों के साथी हैं या मजलूमों के साथी हैं? बोलें बोलें बोलें।
आप यहूदियों के साथी हैं या मुसलमानों के साथी हैं? अल्लाह आपको जजाए खैर दे। ये पता नहीं हुक्मरानों को क्या हो गया, इनकी गैरत कहाँ गुम हो गई। चंद टक्कों की खातिर अपने ईमान को बेचने वाले अमरीकी दलाल कयामत के दिन इनका हशर यहूद और नसारा के साथ होगा, और इन फकीरों का हशर ताजदार मदीना के साथ होगा। तब कहे इंशाअल्लाह, फरमाया या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफार वल मुनाफिकीन वग़लुब अलैहिम वमअवाहुम जहन्नम वबिस्सल मसीर। दिल की गहराइयों से बोले सुभान अल्लाह। फिर रब्बे कायनात ने फरमाया वजाहिदु बिललाहि हक्का जिहादे हुवज तबाकुम वमा जाला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज मिल्लत अबीकुम इब्राहीम। जरूरत है इस चीज की कि हम अल्लाह के दरवाजे पर वापस आ जाए। जिनको पैसों का चस्का लगता है ना, वो शराफत की जुबान नहीं समझते। ये पैसा बुरी जगह खुदा की कसम, ये पैसों की लालच पे अच्छे भले बंदे गैरत बन गए, गजूस बन गए, बेईमान बन गए। चंद टक्कों की लालच में ईमान को बेचने वाले, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को नाराज करने वाले, ये शराफत की जुबान नहीं समझते। तो फिर कभी कभी डंडा उठाना पड़ता है। फिरौन को जब बताया गया एक बच्चा पैदा होगा वो तेरा सत्यानाश करेगा, उसका नाम होगा मूसा, तो फिरौन ने ऐलान किया जो भी खातून किसी बेटे को जन्म दे उसके बच्चे को फौरन कत्ल कर दे। और जो बेटी जने वो ठीक है, जिसके घर बेटा पैदा हो उसको उसी वक्त उस बच्चे को कत्ल कर डालो, लाखों बच्चे कत्ल कर डालो। अब बैठा है महफिल में और अपने हवारीजीन से कहता है आए मूसा तो मैं देखूं, आए मूसा तो मैं देखूं किस तरह आता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जालिम तेरी बस्ती में मूसा को पैदा करूंगा। सुभान अल्लाह, में सुस्ती है, तेरे घर में उसकी परवरिश कराऊंगा और वो तेरा सत्यानाश करेगा। जनाब मूसा कलीमुल्लाह की विलादत हुई, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा परेशान हुई कि कहीं कोई बतला न दे तो मेरे बच्चे को ये कत्ल न कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से आवाज आई अन अर्ज़िही फ़ैज़ा ख़िस्ते अलैहि फ़अल्क़ीहि फ़िल जम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना रद्दूहु इलैके वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। कलीमुल्लाह की वालिदा से मेरी बंदी घबराने की जरूरत नहीं, मेरे ऊपर एतमाद कर, मेरे ऊपर भरोसा कर, मेरे ऊपर तवक्कल कर। उसको दूध पिला और अगर खतरा बढ़ जाए तो पानी में फेंक दे, मेरा वादा है तुझे वापस भी करूंगा और इसको नबी भी बनाऊंगा। फिर उनसे तो बचाओ, फिर पानी में डालो, वहां भी तो हजारों खतरात हैं। लेकिन उम्मे मूसा के ईमान को मैं सलाम पेश करता हूँ, हाँ के ईमान को सलाम पेश करता। फरमाया मेरा रब तेरे ऊपर कामिल एतमाद करती हूँ। वो लकड़ियों का काम करने वाला क्या कहते हैं आप सरकार, हाँ जिसको आप अरबी में कहेंगे नज्जार, तरखान के पास आई जो शहर का सबसे बड़ा कारपेंटर था।
उससे कहा कि मुझे एक पेटी बना के दो, लेकिन ऐसी पेटी हो कि उसमें पानी ना जाए। उसने कहा क्यों? कहा ज़रूरत नहीं। कौन सी ज़रूरत पड़ी? कहा ज़रूरत नहीं, अपने पैसे ले लो, ऐसी पेटी बनाओ ना कि उसमें पानी ना जाए। कहा ठीक है, इतने पैसे लूँगा, रात बनाऊँगा, सुबह आके ले जाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा निकली तो तरखान ने अपनी बीवी से कहा ईद हो गई। उसकी बीवी ने कहा क्या हुआ? कहा ये जो खातून आई थी ना, मैं समझाऊँ कि इसके पास बच्चा है, उसको छुपाना चाहती है, बाकी ऐसी बेटी कहाँ करेगी, इसमें पानी न जाए, कोई बंदोबस्त करना चाहती है, मुझे यकीन है कि इसके पास बेटा है। और फ़िरऔन ने ऐलान किया है कि जो मुझे इस किस्म की कोई खबर पहुँचाए मुंह मांगा इनाम दूंगा। तो आज तो ईद हो गई, मैं जाता हूँ फ़िरऔन के दरबार में, इनाम वसूल करूँगा। उस तरखान की बीवी शरीफ औरत थी, उसने कहा कमबख्त तुझे क्या पड़ा है, छोड़ दे। कहा नहीं नहीं नहीं, ऐसे मौके ज़ाय नहीं किए जाते, ये तो गोल्डन चांस है, ऐसे मौके ज़ाय नहीं किए जाते। अभी रोज़ाना इनका सारा गुजर मौलवियों पर है, ये जो हुक्मरान है ना, सारा गुजर मौलवियों पर है, फिर भी मौलवियों को गालियाँ देते हैं। जब इनके पैसे पूरे होते हैं किसी न किसी मौलवी को पकड़ते हैं। अलकायदा का मास्टर माइंड है, अलकायदा का मास्टर माइंड, और जनाब हमने बड़ा अलकायदा का मास्टर माइंड पकड़ा है। और फिर बुश रब्ता करता है टेलीफोन, मुबारक हो, अलकायदा का मास्टर माइंड पर हर आए दिन नया मास्टर माइंड पकड़ते हैं जी। 5 करोड़ दो तो देंगे, बहुत बड़ा दहशत करते हैं। एक मौलवी दे दिया 5 करोड़ दे दिए, कुछ दिन आराम से गुजरे, फिर पैसे पूरे, फिर दूसरे मौलवी पकड़ा गया, अलकायदा का मास्टर माइंड पकड़ा गया। सारा गुजर ये मौलवियों पर, तो गालियां भी मौलवियों को देते हैं कंबा। उसकी बीवी शरीफ औरत थी, उसने खावत से कहा कंबा तुझे क्या हुआ, छोड़ दे। कहा नहीं नहीं नहीं, बड़ा इनाम मिलेगा, ये जो आई है तुझे एक ऐसी पेटी बनाते जिसमें पानी ना जाए। ये उस ज़माने में ये लोहे की पेटियाँ ये नहीं थी, ये लोहे के कारखाना भी नहीं थी, स्टील मिल कराची वाली बाद में बनी है, उस ज़माने में नहीं थी। आ गया फ़िरऔन के दरबार में, वो जो चमचे करछे खड़े थे दरवाजे पर, मुलाकात हुई। जी बोलो क्या है? कहा जी बड़े साहब से मिलवाओ, बड़ी खबर है। तो क्या है? कहा नहीं आपको नहीं बताऊंगा, बड़े साहब से मिलवाओ, बड़ी खबर है जी। मतलब बताओ क्या मसला? कहा नहीं आपको नहीं बताऊंगा, बहुत बड़ी खबर है, बड़े साहब से मिलवाओ, खुसूसी मीटिंग होगी, वन टू वन मुलाकात होगी, खबर है। काजी खबर तो बतलाता हूँ, लेकिन आप बताएं मुझे इनाम कितना मिलेगा। पेशू ने दिमाग ख़राब कर दिया, मैं इनाम दूंगा लेकिन खबर क्या? कहा बहुत बड़ी खबर है जी, बहुत बड़ी खबर है, पहले ये बताओ इनाम कितना मिलेगा। काजी इनाम दूंगा यार, बता खबर क्या? कहा नहीं पहले इनाम बताओ। कहा जो मांगोगे दूंगा, खबर बताओ ना। कहा ठीक है अब बताता हूँ। अब बतलाने की कोशिश की, अल्लाह ने उसकी ज़ुबान पर ताला लगा दिया। अब फ़िरऔन कहता है बताओ क्या खबर? कहता जुबान चलती नहीं, कहीं बात की ताला लग गया। फ़िरऔन कहता क्या खबर? कहता कहीं बड़ा बदमाश है यार, मेरे साथ मजाक करता है, पकड़ो लड़ाओ उसको, मारो जूते। और इसकी पिटाई की, उसकी दिमाग ठिकाने आ गया। कहा इसको खड़ा करो, खड़ा किया। कहा बताओ क्या खबर है? कहता अब जुबान वो कहता है बड़ा रंग है, बड़ा बदमाश है, ये मेरे साथ मजाक करता है, दोबारा लगाओ। ठीक ठाक जूते पड़े। कहा अब इसको फिर खड़ा करो। कहा बताओ क्या खबर है? कहा फिर अब जुबान का वक्त चलती नहीं, अब बड़ा बदमाश है, मेरे साथ मजाक करने आया है। इसको पानी पिलाओ, फिर जूते मारो, कपड़े उतारो, खूब खिदमत करो, ये सच्चू पुत्र सारे ले आओ। सत्यानाश करके रख दिया, सब जुबान का वक्त ही चलती नहीं। अब इशारों से कहता है जान छोड़ो, इनाम मिल गया। इशारों से कहता है जान छोड़ो जी, जान छोड़ो, मेरी तौबा, मेरे माँ बाप की तौबा।
छोड़ा गया। घर पहुंचा तो बीवी ने कहा कितना इनाम मिला, जुबान खुल गई, कहा मार दिया मुझे, बेड़ा गर्क कर दिया मेरा, क्या हुआ तबाह कर दिया, हुआ क्या कपड़े जूते मारे, क्या हुआ बात कर, तेल गरम करके ले आओ ना मालिश करो, अब इस हाल में उसने पेटी बनाई, बड़ी खूबसूरत पेटी बनाई, दिमाग ठिकाने आ गया, दिमाग ठिकाने आ गया। सुबह को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा पहुंची तो अब मिन्नतें कर रहा है, बीबी मुझे माफ कर, बीबी मुझे गलती हो गई, बीबी मुझे माफ कर, क्या हुआ था मुझे माफ कर, गलती हो गई बीबी मुझे माफ कर, मैंने माफ किया, पेटी तो दे, काजे पेटी बड़ी है ना, बड़ी जबरदस्त पेटी थी, पैसे का बस कल मिल गए, सारे पैसे मिल गए, वो उठा के ले जा। तो भाई कुछ काम वाज वो तकरीर से नहीं होते, फिर वो डंडे से होते, तो अगर ऐसी जरूरत पड़ती है तो फिर भी आप निकलेंगे इंशाल्लाह, अब इंशाल्लाह की आवाज़ नहीं आती, कौन कौन कहते हैं कि निकलेंगे मैदान पे, सब कहें इंशाल्लाह, बाबा से बुलंद बोले, सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिहाद फी सबीलिल्लाह का सबक पढ़ाया, सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहदहु ला शरीक लहु रब कायनात की इबादत का सबक पढ़ाया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुरान मुकद्दस का सबक पढ़ाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रब से मांगने का सबक पढ़ाया, सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रब वाहिद के दरवाजे का सजदा सिखलाया, सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी की मेहनत का खुलासा यही है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी दावत और तबलीग का खुलासा यही है, आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस तालीमात का खुलासा यही है, उसी से मांगो, उसी पर एतमाद करो, उसी पर भरोसा करो, उसी के दर पे सजदा करो, उसी से मांगो। देर इसलिए हो रही है कि हमारे अफाल अच्छे नहीं, अगर हम सुधर जाएं ना तो अभी अभी अल्लाह की नुसरत नाजिल हो सकती है, उठने में बैठने में खाने में पीने में निश्चित बर्खास्त में शादी में गमी में शक्ल और शबाहत में सीरत और सूरत में अल्लाह के महबूब की जिंदगी को अपनाओ। फरमाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, कहे सुभान अल्लाह, जल्दी जल्दी बोले, मैं अब जल्दी दुआ कराऊंगा इंशाल्लाह, सारे मिलके कहे सुभान अल्लाह, फरमाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, फिर फरमाया मा आताकुम रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। ये अगले नहीं बोल रहे तो पिछले बांग्लादेश वाले कहां से बोलेंगे भाई, सारे मिलके कहे ना सुभान अल्लाह, फिर फरमाया कुल तुम तुहिब्बून अल्लाह फततबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम। कराची वालों, अगर गुलाम उल्लाह बनना चाहते हो तो पहले गुलाम रसूल बन के दिखाओ, अगर गुलाम उल्लाह बनना चाहते हो पहले गुलाम रसूल बन के दिखाओ, क्योंकि रब्बे कायनात ने फरमाया वमन युति रसूल फकद अता अल्लाह। मैंने हर जलसे में कहा है और दोहराता हूँ ताकि ईमान ताज़ा हो जाए, इश्क़े अहमद अज़ल ही सीने में है, अब सुस्ती नहीं होनी चाहिए, सुस्ती नहीं होनी चाहिए, जरा मिलकर कहे सुभान अल्लाह, इश्क़े अहमद अज़ल ही सीने में है, मैं यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में है, इश्क़े अहमद अज़ल ही सीने में है, मैं यहाँ हूँ मेरा दिल मदीने में है, फिक्र जन्नत मेरी ऐसी खुशबू नहीं, फिक्र जन्नत में भी ऐसी खुशबू नहीं, फिक्र जन्नत में भी ऐसी खुशबू
کہہ رہا جنت ملی ہے تو خوشبو نہیں ڈر گئے ہم مر گئے بولے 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 نا فکر جنت میں بھی ایسی خوشبو نہیں جیسے خوشبو نبی کے پسینے میں ہے عشق احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے یارم شریف کا دودھ پینا بڑا آسان ہے, ختم شریف کا مرغا کھانا بڑا آسان ہے, لیکن عشق رسول میں جوتے کھانا بڑا مشکل کام ہے. ازل ہی سے سینے میں ہے یار, میں وعدہ کرتا ہوں پھر جلدی نہیں آؤں گا مچھر کھا لوں, آج تو بولو یار, ذرا محبت سے کہیں نا, مل کے مل کے مل کے عشق احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے عشق احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے وا مقدر وا مقدر ابو بکر و فاروق کا جن کا گھر رحمتوں کے خزینے میں ہے باب قدر ابو بکر فاروق کا جن کا گھر رحمتوں کے خزینے میں ہے عشق احمد اصل ہی سکینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے مدینے میں ہے عشق احمد اصل ہی سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان رسالت شان رسالت فقل جاء الحق وزهق الباطل الباطل كان زهوقا مرحبا علام الامتحان سے اللہ پر بھروسہ کرو علماء حق و صداقت کے ہاتھوں پر بیعت کرو اور غلبہ اسلام کے لیے اپنا کردار ادا کرو وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ نَارِ تَكْبِيرِ نَارِ تَكْبِيرِ سربکش سر بلند سربکش سر بلند نعرہ تکبیر اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو اللہ والوں کی صحبت اختیار کرو صحبت کا اثر ہوتا ہے اگر قرب خداوندی چاہتے ہو
तो अल्लाह वालों की सोहबत इख्तियार करो। आपको गोश्त की ज़रूरत है, गोश्त वाले के पास जाना पड़ेगा। सब्ज़ी की ज़रूरत है, सब्ज़ी वाले के पास जाना पड़ेगा। कपड़ा ख़रीदना है, कपड़े वाले के पास जाना पड़ेगा। दवाइयाँ ख़रीदनी है, मेडिकल स्टोर पे जाना पड़ेगा। सोने के ज़ेवरात ख़रीदने हैं, सुनार के दुकान पर जाना पड़ेगा। बिल्कुल इसी तरह अगर आपको अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करना है तो फिर आपको अल्लाह वालों की खिदमत में आना पड़ेगा। तो अल्लाह वाले कौन हैं? इज़ारू ज़िक्र अल्लाह बड़े बड़े लाखों मुरीद हैं, उनके ना नमाज पढ़ते, ना रोज़ा रखते, ना हज करते, ना जिक्र करते, ना तिलावत करते, ना दाढ़ी ना पगड़ी। हर महीने कराची के रेस कोर्स ग्राउंड में घोड़े दौड़ाते हैं, बड़े बड़े पीर हैं जी। सुभान मैयानी, बड़े बड़े पीर हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह वाले वो हैं जिनकी ज़ियारत करने से अल्लाह याद हो जाए। और मेरे आका ने फरमाया अहलुल कुरान हुम अहलुल्लाह व खासतुहु, अहलुल कुरान हुम अहलुल्लाह व खासतुहु। जो कुरान वाले हैं वही अल्लाह वाले। ये मदरसे का जलसा है और मदारिस में बच्चे कुरान पढ़ते हैं। मदारिस में बच्चे हदीस पढ़ते हैं, दीन की तालीम हासिल करते हैं। मदारिस से उलमा निकलते हैं, औलिया निकलते हैं, खुतबा निकलते हैं, अइम्मा मसाजिद निकलते हैं, उम्मत के रहबर निकलते हैं, मुजाहिद निकलते हैं, फकीह निकलते हैं, मुहद्दिस निकलते हैं, मुफस्सिर निकलते हैं। ये कब वक्त कहते हैं कि यहाँ से टेररिस्ट निकलते हैं, दहशतगर्द निकलते हैं, बुनियाद परस्त निकलते हैं, फंडामेंटलिस्ट निकलते हैं, मदारिस से अलकायदा वाले निकलते हैं। उस दिन पुलिस वालों ने छोटे से बच्चे को पकड़ा अखबार में, उसका खून रायगान नहीं जाएगा, इंशाअल्लाह शहदा का खून रंग लाएगा और यहां पर अजीम शान तब्दीली आएगी और ये कराची की धरती। इधर उधर क्यों जाते हो? इसी कराची की धरती को देखें। यहाँ पर हजरत मौलाना डॉक्टर हबीबुल्ला मुख्तार शहीद रहमतुल्लाह अलैह का खून गिरा है, मुफ्ती अब्दुल समी का खून गिरा है, मेरे मुहसिन मेरे मुरब्बी मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई रहमतुल्लाह अलैह का खून गिरा है, वली शकामी हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी का खून गिरा है। मेरे भाई अजीम मुजाहिद जमीयत के सिपाही मुफ्ती मोहम्मद जमील खान का खून गिरा है, मुफ्ती नज़ीर अहमद तौसी का खून गिरा है, शहादा का खून रंग लाएगा। दोनों हाथ बुलंद करके कहे इंसान, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो दब जाता है, खून फिर खून है, गिरता है तो जम जाता है। फनातिल्लाह की तह में बका का आवाज मुज़मिर है, फनातिल्लाह की तह में बका का आवाज मुज़मिर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जीना नहीं आता। ये इश्क़े रसूल का तकाज़ा है कि हम मुजाहिदीन का साथ खाम गालियां देते हम। अच्छे भले दाढ़ी वाले भी, अच्छे भले बसाहिर दीनदार भी, लेकिन खाम खा गालियां देते। मिलते हैं तो गालियां दे, दोस्त दोस्त से मिलता है तो उसका नाश्ता गाली से होता है। अगर ये उसको गाली और गलीज गालियां, एक मुसलमान को गलीज गाली दे,
शर्म की बात है। मुमकिन है किसी को पता ना हो काबतुल्लाह को गिराना, तवज्जो चाहते हो, काबतुल्लाह को गिराना इतना बड़ा गुनाह नहीं। किसी कलमे वाले मुसलमान को मां भिन पर गाली देना काबतुल्लाह के गिराने से बड़ा गुनाह है। अपने आप को तब्दील करो, आपके जुबान से कलमे खैर निकले, आपके जुबान से भलाई की बातें निकले। नफरत का इजहार करना है तो यहूद नसारा से करो, उनके एजेंटों से करो, एक दूसरे को जलील न करो, एक दूसरे के पांव मत उखाड़ो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे, तवाफ करते करते सज्जदे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए और मेरे आका ने काबतुल्लाह को देखा और फरमाया अल्लाह के यहां तेरी बड़ी इज्जत है। तवज्जो चाहता हूं भाई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह को देखा और फरमाया अल्लाह के यहां तेरी बड़ी इज्जत है, लेकिन मेरे आका ने फरमाया कि अल्लाह के यहां एक कलमा पढ़ने वाले मुसलमान की इज्जत तुझसे भी ज्यादा है। तो आप एक तो ये वादा करें कि आप खामखा गालियां नहीं देंगे, जिससे भी बात करेंगे मोहब्बत से, फजीलत से, अखलाक से बात करेंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें गालियां नहीं सिखलाई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बेहतरीन अखलाक सिखलाए। फरमाया इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिमल अखलाक। और दूसरा वादा जो आपसे लेना चाहता हूं कि मां बाप की खिदमत कीजिए। ये बीमारी इतनी बढ़ चुकी है कि अच्छे भले लोग मां बाप को जलील करते हैं। अच्छे भले लोग, दाढ़ी वाले, पगड़ी वाले, बड़े बड़े मौलवी साहिबान, कुर्रा साहिबान, हुफाज साहिबान, बड़े बड़े पेट इमाम साहिबान, पेश इमाम नहीं, पेट इमाम साहिबान वालिदैन को जलील करते हैं, अल्लाह की कसम उनको तड़पाते हैं, बहुत बड़ा गुनाह है। वालिदैन की दुआएं लो, वालिदैन की दुआएं लो, खुदा की कसम इस जिंदगी में जन्नत मिल जाएगी। وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا फिर फरमाया وَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا। सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल जन्नत तहत अक़दामिल वालिदैन, फिर फरमाया अल जन्नत तहत अक़दामिल उम्मात, रिज़ा रब्ब फी रिज़ल वालिद व सख़त रब्ब फी सख़त वालिद। पहला वादा कि आप गालियां नहीं निकालेंगे, किसी मुसलमान भाई को गाली नहीं देंगे, इज्जत से बात करेंगे, अखलाक से बात करेंगे, मोहब्बत से बात करेंगे, फजीलत से बात करेंगे। और दूसरा वादा कि आप वालिदैन की खिदमत करेंगे। वादा है कौन कौन से मेरे भाई दिल से वादा करते हैं दोनों हाथ बुलंद करें। अगर किसी एक ने भी मेरी इस गुजारिश और दरख्वास्त पर अमल किया ना तो ये जलसा कामयाब हो गया, ये फिर सारा खर्चा ये सब ठीक हो गया। एक वाक़ा सुनाता हूँ कि वालिदैन की खिदमत अल्लाह को कितनी पसंद है, आपका ईमान ताज़ा होगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दरख्वास्त की कि मेरे रब जन्नत में मेरा साथी कौन होगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी लाडले पैगंबर थे, अजीब व गरीब उनकी जिंदगी थी, जलाली पैगंबर थे। यहाँ पाकिस्तान में तो जमाली को भी बर्दाश्त नहीं करते तो जलाली को कहाँ बर्दाश्त करें। जमाली को भी हटा दिया, जमाली हज़रत मूसा तो जलाली थे। अल्लाह अकबर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि मेरे रब अब मुझे बताएं कि जन्नत में मेरा साथी कौन होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा फलान शहर में फलान बस्ती में फलान नाम का एक बंदा रहता है, वो कसाई है, गोश्त बेचता है, वो जन्नत में तेरा साथी होगा।
حضرت موسیٰ علیہ السلام و السلام حیران کہ کسائی میرا ساتھی ہوگا. کسائی, کسائیوں کے افعال آپ کو معلوم ہیں, اللہ سب کو ٹھیک کر دے, لیکن پتہ ہے وضو بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, کبھی کوئی 8-10 دنوں میں کبھی غسل بھی کیا کہ نہیں کیا, پتہ نہیں کوئی بسم اللہ بھی پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے. کبھی میں راستے سے گزرتا ہوں تو جو مرغیاں کاٹنے والے کسائی ہوتے ہیں, 1.5 منٹ میں 150 مرغیاں ذبح ہو گئی, مشین لگی ہوئی ان کے ہاتھ میں, پتہ نہیں ہم بھی پتہ نہیں کون سا گوشت کھا رہے ہیں. ہاں تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سخت حیرانگی ہوئی کہ کسائی میرا ساتھی ہوگا. شوق ہوا کہ دیکھوں یہ کون سا کسائی ہے, اس کا کیا عمل ہے کہ اللہ نے اس کو میرا ساتھی بنا دیا. ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس بستی میں پہنچے اور کسائی کی دکان معلوم کی, اور وہ بیٹھا ہے دکان پہ, چھچھے لگے ہوئے ہیں, خون آلود کپڑے, گوشت بیچ رہا ہے. شام کا وقت تھا, گوشت سارا بیچ ڈالا, تھوڑا سا گوشت باقی بچا اس کو تھیلی میں بند کیا اور پھر دکان بند کر کے نکلا. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مصافحہ کیا, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فلان آدمی تم ہو؟ جی میں ہوں. تو کہاں جا رہے ہو بھائی؟ میں گھر جا رہا ہوں. ہاں یار میں تو تجھ سے ملنے کے لیے آیا تھا. کہا پھر چلیں آپ آج رات میرے ہاں قیام کریں, رات گپ شپ کریں گے, باتیں کریں گے. ہاں یہ بالکل ٹھیک ہے, میں آیا ہی آپ کے لیے. اس کو پتا نہیں تھا کہ یہ موسیٰ کلیم اللہ طور والا تورات والا پیغمبر مہمان سمجھ کے اس نے عزت کی, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنا کوئی تعارف نہیں کرایا. آج کل تو چمچے ساتھ ہوتے ہیں وہ تعارف کرواتے ہیں, اس زمانے میں سراج نہیں تھا. آج کل القاب کا تومار ہے, ہمارے کب سے بڑے ہمارے القاب ہوتے ہیں, ہم خود شرماتے ہیں کہ یہ کیا حشر ہے. وہ کسی جگہ کوئی مولوی صاحب گیا تو وہاں کوئی جگہ اس کو پسند نہیں آئی, تقریر کے بعد کہا کہ نہیں یہ میرے شایان شان نہیں ہے, یا میرا اسٹے نہیں ہو سکتا, تو میں تو شہر جاؤں گا اور وہاں کسی 3-star 4-star 5-star ہوٹل میں میرا قیام ہوگا. کہا جی حضرت صاحب ٹھیک ہے. آ گیا وہ رات کو, ہوٹل کا دروازہ بند تھا, چوکیدار بجائے باہر کے اندر بیٹھا تھا, دروازے پر دستک دی حضرت صاحب نے. کہا جی جگہ ہے؟ کہا جی بالکل جگہ ہے. تو دروازہ کھولو. کہا جی دروازہ کھولتا ہوں, اپنا نام بتائیں. اس نے کہا پیر طریقت, رہبر شریعت, مجدد ملت, اور 360 القاب اس نے گنوائے اپنے, حضرت مولانا فلان رحمۃ اللہ علیہ. اس نے کہا جی معاف کریں, اتنے بندوں کے لیے جگہ نہیں. کہا جی میں اکیلا ہوں. کہا کہ نہیں جی معاف کریں, ہمارے پاس اتنی گنجائش نہیں, یہ جگہ تشریف لے جائے. وہ کسائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے آیا اپنے گھر. وہ دیہاتی ماحول, چہارپائی رکھی, بستر بچھایا, کہا حضرت آپ یہاں آرام کریں, میں کھانا وغیرہ تیار کراؤں, کھانا کھاتے ہیں پھر گپ شپ کرتے. جی تاکہ وہ ہمیں دعا دے. اس کی بیوی نے کہا بالکل. وہ گوشت کا اکثر حصہ اس نے بیوی کو دے دیا اور بیوی نے سالن پکانا شروع کیا, تھوڑا سا حصہ اس نے اپنے پاس رکھا اور دوسری دیگچی میں وہ خود پکانے لگا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیران, بیوی الگ پکا رہی ہے, خود الگ پکا رہا. سالن تیار ہوا, بیوی نے روٹیاں لگانی شروع کر دی, یہ بھی شروع ہو گیا جدا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیران, یہ عجیب بندہ ہے, بیوی جدا روٹی پکا رہی ہے, یہ خود جدا روٹی پکا رہا ہے. اس نے جو سالن خود تیار کیا اور جو روٹی اس نے خود پکائی وہ اٹھا کے لایا قریب تہار پائی پر, اس کی بوڑھی ماں لیٹی ہوئی تھی. بوڑھی ماں کو سہارے سے اٹھایا, کلی کروائی اور جو کھانا خود تیار کیا اپنی ماں کو کھلایا, اور بار بار اپنی بوڑھی ماں کا منہ صاف کر رہا ہے, اور ماں کو کھانا کھلایا, پھر کلی کرائی, اور پھر کپڑے ٹھیک کیے, بستر ٹھیک کیا. اس کی ماں نے بیٹے سے کچھ باتیں کی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ منظر سارا دیکھ رہے تھے. محسوس کیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اس کی ماں نے اس سے کچھ کہا, لیکن وہ الفاظ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سمجھ نہیں سکے. تھوڑا فاصلہ تھا, فارغ ہوا, بیوی کے پاس آیا, سالن پک گیا کہ بالکل پک گیا جی, اور روٹی بالکل تیار ہے جی. اٹھائی روٹی, اٹھائی سالن, لیا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچا. حضرت آئے, کھانا کھاتے؟ سر جی کھانا تو کھاتے, لیکن آپ مجھے یہ بتائیں تو نے جدا سالن کیوں تیار کیا اور جدا روٹی کیوں تیار کی؟ کہا جی حضرت یہ میری بوڑھی ماں ہے تو اپنی ماں کے لیے کھانا میں خود تیار کرتا ہوں. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تیری بی
तेरी बीवी तेरी माँ की खिदमत नहीं करती, कहो मेरी फर्माबरदार बीवी मुझे मिन्नतें करती है, लेकिन मैंने अपनी बीवी से कहा है कि अपनी माँ की खिदमत मैं खुद करूँगा, माँ मेरी है, खिदमत मैं खुद करूँगा। जब से मैंने होश संभाला है अपनी वालिदा के लिए सुबह शाम खाना मैं खुद तैयार करता हूँ, सालन खुद पकाता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ी हैरानगी हुई और उसने कहा अपनी माँ के कपड़े मैं खुद धोता हूँ, बिस्तर भी खुद ठीक करता हूँ। यहाँ आज हमारे मुआशरे में तो हम बीवियों को जूते मारते हैं ना, मेरे बाप की खिदमत कर, माँ की खिदमत कर, वरना खुद पाँच मिनट भी बाप के पास बैठने के लिए तैयार नहीं, बीवी को गालियाँ दे रहा है, ये भी सिर्फ कर्जा चुकाना है और कुछ भी नहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जब तूने माँ को खाना खिलाया तो आखिर में तेरी माँ ने तुझसे क्या कहा, यह बात सुनने के काबिल है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जब तूने अपनी माँ को खाना खिलाया तो आखिर में तेरी माँ ने तुझसे क्या कहा? तो कसाई कहने लगा दरअसल तो बूढ़ी है बेचारी, पागल माँ है मेरी, बूढ़ी है और बूढ़े लोग कुछ बातें करते हैं, नहीं कहा वो बताओ तुझे क्या कहा उसने? अरे वो बूढ़ी है बेचारी, अब बुढ़िया की बातें क्या सुनाऊं, कहे मुझे बताओ तेरी माँ ने तुझसे क्या कहा? वो कसाई कहने लगा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जी जब भी मैं माँ की खिदमत करता हूँ ना मेरी माँ मुझसे कहती है मेरे बेटे तूने मेरी बड़ी खिदमत की है, मैं दुआ करती हूँ अल्लाह करेगा कि तू जन्नत में मूसा कलीमुल्लाह का साथी बनेगा। ये कह के कहने लगा जी कहाँ मैं कहाँ मूसा कलीमुल्लाह, हजरत मूसा से कहने लगा कहाँ मैं जी कहाँ मूसा कलीमुल्लाह, मेरी पागल माँ मुझे दुआ कर मैं मूसा कलीमुल्लाह का साथी बनूंगा, ये तो मुमकिन ही नहीं मैं तो गुनाहगार बन रहा हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बात समझ आ गई कि इसको ये नेकी अल्लाह को पसंद आ गई है और इसको माँ की दुआ लग गई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको सीने से लगाया और कहा اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارزقنا إيمانا كاملا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا اللهم ارزقنا طيبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه ما يضل من واليت ولا يعز من هديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم ايد الاسلام والمسلمين اللهم انصر اساطير المسلمين الموحدين المجاهدين في كل مكان اللهم اهلك الكفرة واليهود والهنود والنصارى والحضاريين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وزلزل اقدامهم ومزقهم كل ممزق يا اله العالمين. Thank you.
المكرمين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من المؤمنين حقا اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين یا اللہ ہماری دعاؤں کو منظور و مقبول فرما یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو منظور و مقبول فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے گناہوں کو درگزر فرما یا اللہ ہمارے صغائر اور کبائر کو معاف فرما دے یا اللہ ہمارے ظاہری اور مخفی گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما درد مندوں کے دردوں کو دور فرما پریشان حال بندوں کی پریشانیوں کو دور فرما تمام بندوں کو اطمینان قلبی اور سکون قلبی عطا فرما مشکل میں پھنسے ہوئے بندوں کی مشکل کو شائع فرما یا اللہ یا اللہ تیرے جن بندوں نے جلسے کا اہتمام کیا یا اللہ ان کی محنت کو منظور و مقبول فرما جنہوں نے خرچہ کیا ان کے رزق حلال میں برکت نازل فرما یا اللہ جس ادارے کی طرف سے دینی درسگاہ کی طرف سے جس مدرسے کی طرف سے یہ پروگرام ہو رہا ہے یا اللہ اس مدرسے کو علاقے کے لیے ہدایت کا مرکز بنا رحمت کا مرکز بنا یا اللہ اس مدرسے کے تمام اساتذہ اور طلبا کی حفاظت فرما معاونین منتظمین خدام کی حفاظت فرما یا اللہ تمام مساجد مدارس یا اللہ تمام دینی مراکز کی حفاظت فرما تمام علماء صلحاء اولیاء اتقیاء دینداروں کی حفاظت فرما تمام کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں کی حفاظت فرما یا اللہ اکناف عالم میں جہاں جہاں پر مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے وہاں وہاں پر مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما یا اللہ افغانستان کے مجاہدین کی مدد فرما یا اللہ عراق کے مجاہدین کی مدد فرما یا اللہ فلسطین کے مجاہدین کی مدد فرما یا اللہ کربلا میں فلوجہ میں تکریت میں یا اللہ نجف میں یا اللہ بغداد میں کابل اور کندھار میں جہاں جہاں پر تیرے بندے کفار سے لڑ رہے ہیں یا اللہ اپنے بندوں کی مدد فرما یا اللہ اپنے بندوں کی مدد فرما یا اللہ اپنے بندوں کی مدد فرما یا اللہ بش اور بلیئر کو تباہ کر دے یا اللہ بش اور بلیئر کو برباد کر دے یا اللہ بش اور بلیئر کے اوپر اپنا قہر نازل کر دے یا اللہ ان کے اوپر اپنا غضب نازل کر دے یا اللہ بش اور بلیئر اور ان کے ساتھی جو مسلمانوں کی نسل کشی میں مصروف ہیں یا اللہ ان کو عبرت کا نشان بنا دے یا اللہ ان کو عبرت کا نشان بنا دے یا اللہ ان کو عبرت کا نشان بنا دے یا اللہ مملکت خدا دار پاکستان کی حفاظت فرما یا اللہ پاکستان کو اسلام کا مرکز بنا دے امن و امان کا مرکز بنا دے عدالت اور انصاف کا مرکز بنا دے ہمیں ایمان والے غیرت والے ہمت والے جرات والے حکمران عطا فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم سے دین کی سربلندی کے لیے جو محنت ہو رہی ہے اس محنت کو منظور مقبول فرما یا اللہ عالمی طاغوت اور عالمی استعمار کے مقابلے کے لیے متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے جو کام ہو رہا ہے اس کام کو منظور و مقبول فرما یا اللہ آنے والے بلدیاتی الیکشن میں یا اللہ ہم سب کو علماء حق و صداقت اور ان کے حامیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ آئندہ بلدیاتی انتخابات میں ہمیں علماء اولیاء اتقیاء صلحاء اور ان کے نمائندوں کے تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے خالی ہاتھوں کو اپنی رحمت سے بھر دے ہماری خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے یا اللہ کلمے کی زندگی اور کلمے پر موت عطا فرما زندگی اور ایمان پر موت عطا فرما یا اللہ قیامت کے دن سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم